जय हिंद दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेस्पिरा एलएस सिरप के बारे में। इसका कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें लेवोसाल्बुटामोल 1 mg मिल जाता है, एमरोक्सल 30 mg मिलता है और गाफेंसिन 50 mg मिल जाता है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है जिसका उपयोग बलगम वाली खांसी में किया जाता है। इसके अलावा यह बहती नाक, छींक आना, खुजली या आंखों में पानी आने की समस्या से राहत दिलाता है। अब इसकी प्राइस की बात करें तो इससे 38 रुपये 50 पैसे का प्राइस है और ये जेनो कंपनी द्वारा बनाया जाता है और ये आसानी से हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। आशा करता हूँ आपको मेरा जानकारी अच्छा लगा होगा। यूं ही हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद।